बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, 2010 टोयोटा जीएलआई है हमारे पास इस वक्त का गाड़ी। और इसके ऊपर हम काम कर रहे हैं। एक बहुत ही स्पेशल किस्म का फॉल्ट इसमें आया हुआ है, वो मैं आपको दिखाता हूँ क्या फॉल्ट है, किस तरह से हमने डायग्नोस करना है, क्या इसके साथ करना है, मैं आपको दिखाता हूँ। गाड़ी इस वक्त नो स्टार्ट कंडीशन में है और स्कैन टूल हमारे यहाँ पे लगा हुआ है। मैं आपको इसकी थोड़ी सी हालत दिखाता हूँ। देखिए, स्विच ऑन करते हैं, उसके बाद स्टार्ट करने की कोशिश करते हैं। ये आपने देखा, नो स्टार्ट कंडीशन है, स्टार्ट नहीं हो रही और बिल्कुल इसका कोई वो नहीं है। तो हमने डायग्नोस्टिक कनेक्टर यहाँ लगाया हुआ है, दूसरा कनेक्टर इधर ये पड़ा हुआ है। अब मैं आपको गाड़ी स्कैन करके दिखाता हूँ कि इसमें क्या फॉल्ट है और कैसे हमने इसको दूर करना है। सब डिटेल इस वीडियो के अंदर आएगी। बस आपने करना यह है कि आप वीडियो के साथ बंदे रहिए ताकि आप इसको अच्छे से जान सकें। तो ये कनेक्टर हम इसमें लगाते हैं। देखिए, दोस्तों, स्कैन टूल हमारा ऑन हो चुका है। इसका मकसद मतलब ये है कि कनेक्टर में पावर आ रही है, क्योंकि स्कैन टूल के अंदर अपनी बैटरी नहीं है, बल्कि इसने गाड़ी की बैटरी ने इसको ऑन कर दिया है। अब हम इसको डायग्नोस करते हैं। ये ओबीडी के ऊपर हम डायग्नोस करेंगे। ये देखिए, डायग्नोस्टिक करते हैं इसकी और की स्विच ऑन करना है। ये देखें, की ऑन होना चाहिए आपका डायग्नोस्टिक करते हुए। ये देखें, अभी तक ये कम्युनिकेट नहीं कर रहा। मैं आपको इसका फॉल्ट बताता हूँ, ये क्या है, इसमें मसला आ रहा है। अगर कोई प्रॉब्लम हो तो कुछ लोग कहते हैं कि ये स्कैन टूल, ये जदीद गाड़ियाँ बस इसका साथ स्कैन टूल कनेक्ट करें और बस अपना फॉल्ट आपको ये खुद ब खुद बताएगी और बस आप इसको ठीक करें। इस तरीके से बहुत आसान है इसका ठीक करना। तो दोस्तों, इस तरह के हालात हो जाते हैं, जो हालात मैं अभी आपको दिखाता हूँ कि क्या हालात होते हैं, अभी आपके सामने आएगा। इतना भी आसान नहीं है जो लोग कहते हैं कि बस ये तो कुछ भी नहीं है, ये तो स्कैन टूल सब कुछ करता है। स्कैन टूल आपके सामने है, दुनिया का कोई भी स्कैन टूल नहीं है। ये मत कहें कि ये स्कैन टूल अच्छा नहीं है। ठीक है कि कुछ स्कैन टूल बहुत अच्छे होते हैं, कुछ बहुत गुजारा होते हैं, कुछ बिल्कुल बेकार से होते हैं, लेकिन ये इतना स्कैन टूल है कि ये इस गाड़ी के साथ बेहतरीन परफॉर्मेंस करता है, बेहतरीन चेक करता है। इसको आध वीडियो पहले भी मौजूद है, इस तरह की गाड़ी के साथ हमने इसको कम्युनिकेट कराया था। देखेंगे क्या कह रहे हैं। लिंकिंग एरर, वेरीफाई दैट इग्निशन इज ऑन, चेक इफ द स्कैन टूल OBD connect for is securely connected, कनेक्टर इज सिक्योरली कनेक्टेड। आई एम सॉरी, मैंने ऐनक नहीं लगाई हुई, इसलिए मैं कुछ थोड़ा सा पढ़ने में मुझे आ रही है। अच्छा, बहरहाल ये लिख रहा है कि कम्युनिकेशन का फॉल्ट है। हम इसको ऑफ करते हैं गाड़ी को। कम्युनिकेशन का फॉल्ट कुछ भी इसके ऊपर हमें ये हेल्प नहीं कर रहा। ठीक है जी, जब इस तरह की कंडीशन हो जाए, जब आपका स्कैन टूल आपको हेल्प ना कर रहा हो, या तो यहाँ पे पावर नहीं होती 12 वोल्ट जो पिन नंबर 16 के ऊपर आते हैं, इस तरफ को पिन नंबर 16 होता है इसका, इस तरफ को अगर पिन नंबर 16 पे पावर ना आ रही हो तो स्कैन टूल भी ऑन नहीं होता, कम्युनिकेशन भी नहीं होती, कुछ भी नहीं होता। लेकिन इस सूरत में देखें कि पावर तो है लेकिन कम्युनिकेशन नहीं है। मैं आपको स्ट्रेट फॉरवर्ड लेके जाता हूँ फॉल्ट पे, ताकि आपको पता लगे। इस तरह के हालात में जब इस तरह के हालात हो जाएं तो फिर आपका बिल्कुल पुराने तरीके का डायग्नोस्टिक आपका चलता है। फिर नया डायग्नोस्टिक काम नहीं देता आपको। पुराना डायग्नोस्टिक क्या है कि आपका बैटरी का नेगेटिव पोस्ट के ऊपर आपके पास टेस्ट लाइट होना चाहिए। टेस्ट लाइट एक बहुत बेहतरीन सा मेरे पास था, जो कि इस वक्त मौजूद नहीं है। तो हम ये छोटे से मोटरसाइकिल का जो लाइट होता है मीटर में जो लगे होते हैं, उससे हम काम लेते हैं। और एक साइड इसकी ये देखें, ये नेगेटिव के साथ लगी हुई है बैटरी की, दूसरी साइड ये ऑरेंज वायर जो है ये मेरे हाथ में है। अब हम टेस्ट लाइट से फ्यूज़ों को चेक करते हैं बारी बारी। फ्यूज़ को चेक करने का तरीका ये होता है कि देखिए, फ्यूज़ के पीछे यहाँ पे दो आपको इसके लेग्स नज़र आते हैं। ये इसके बैक एंड वो होते हैं, इसके ज़रिए आप फ्यूज़ चेक कर सकते हैं। ये देखिए, ये और इधर भी आना चाहिए, इधर भी आ रहा है। ये देखें, दोनों के ऊपर लगाएंगे तो दोनों के ऊपर आना चाहिए। एक के ऊपर आ रहा है तो दूसरे पे भी आना चाहिए। ठीक है जी, इधर चेक करते हैं। ये देखें, एक पे पावर आ रही है, एक पे नहीं है, इसका मतलब ये फ्यूज़ ब्लोन है। मैं कुछ और आपको दिखाना चाहता हूँ। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे भी ऐसा ही है, यहाँ पे भी ऐसा ही नज़र आ रहा है। लेकिन अगर हम इस तरफ को आएँ, ये देखें, इसके किसी पे भी नहीं है। ये देखें, इसके दोनों के ऊपर नहीं आ रहा। ये देखें, इसके दोनों पे नहीं आ रहा। तो ये सारे फ्यूज़ ख़राब नहीं है,
जब दोनों के ऊपर, दोनों प्रॉन्ग्स के ऊपर आपको नज़र ना आए, तो इसका मतलब ज़रूरी नहीं कि फ्यूज़ ख़राब है। हो सकता है ख़राब हो सकता है ठीक हो। तो इनको अब चेक करने की इतनी ज़्यादा ज़रूरत नहीं है जितनी ज़्यादा ज़रूरत इसकी है। इसकी ज़रूरत ज़्यादा है। ये तो श्योर शॉट ख़राब है, क्योंकि इसके एक साइड के ऊपर ये देखें पावर है, दूसरी साइड पे पावर नहीं है। इसका तरीकाकार क्या होता है, इसको खींचिए, इसको खींच लीजिए इस तरह। अगर हाथ से निकलता है तो ठीक, नहीं तो नोज प्लायर यूज़ कीजिए। ये देखें ये फ्यूज़ मेरे पास है, ये ब्लोन है फ्यूज़ ब्लोन का ये तरीकाकार होता है कि दूसरा फ्यूज़ आपके पास हो। अक्सर लोगों के पास फ्यूज़ होते हैं, इसके ऊपर वैल्यू लिखी हुई है, ये 10 जो इसके ऊपर लिखा हुआ है, मतलब 10 एम्पेयर का फ्यूज़ है। 10 एम्पेयर का फ्यूज़ हम लगाएंगे तो ये हमारा मसला ठीक हो जाएगा। मैं आपको तरीक़ाकार इसका बता। तो दोस्तों इसको तरीक़ाकार ये है कि या तो इसको रिवायर कर दीजिए, इस फ्यूज़ को रिवायर करने का प्रॉपर तरीका ये कि यहाँ पे एक तार सोल्डर करेंगे, या फिर इस तरह है कि टेम्प्रेरी, मैं आपको सिर्फ ये दिखाना चाहता हूँ, इधर वीडियो पे ज़रा जल्दी में है तो हम सिर्फ इसको एक वायर इसको लगा देंगे। ये वायर है, और वायर आपने बहुत मोटी नहीं लगानी, ये डबल पतली वायर है, तो डबल पतली वायर काम देगी। तो डबल पतली वायर के साथ हम इसको रिवायर कर देंगे। ठीक है दोस्तों, ये तार के अंदर बिजली गुजरती है, तो ये फ्यूज़ एक तरह से हमने रिवायर करके फ्यूज़ को टेम्परेरी रिपेयर कर दिया। लेकिन ये टेम्परेरी रिपेयर है, सिर्फ ये सोच लीजिएगा कि टेम्परेरी रिपेयर है। असल रिपेयर ये है कि इस फ्यूज़ को या बदल लीजिए ओरिजिनल 10 एम्पेयर के साथ, या फिर ये कीजिए कि इसी फ्यूज़ को यहाँ पे अच्छे से इसके साथ एक अच्छी तार सोल्डर कर दीजिए। एक और वीडियो में वो भी चीज़ आएगी कि जब हम इसमें एक बड़ा फ्यूज़ था किसी गाड़ी में, उसमें हमने सोल्डर किया था। अभी अब देखें कि अभी क्या हो रहा है। यही लाइट उठाइए, लाइट्स के साथ चेक कीजिए कि क्या करता है ये। मैं आपको दिखाता हूँ कैमरे पे। ये देखिए, ये देखें इस पे भी ऑन हो रहा है, और यहाँ देखें यहाँ पे भी ऑन हो रहा है। अब ये दोनों साइड पे ऑन होना शुरू हो गया है, क्योंकि बीच में एक लिंक लग गया है। तो अभी हम इस गाड़ी को स्टार्ट करते हैं और आपको दिखाते हैं। सबसे पहले तो हम इसको कम्युनिकेट करवाते हैं, सबसे पहले हम इसको कम्युनिकेट कराते हैं। कम्युनिकेशन करने का तरीक़ाकार क्या है कि सबसे पहले ये कनेक्टर निकालिए गाड़ी में से, स्ट्रेट खींच लीजिए। हमारा ये स्कैनर ऑफ हो गया। अब हम इसको दोबारा लगाएंगे। कुछ गाड़ी में चाबी स्विच ऑन ऑफ करने से भी ये हो जाता है, लेकिन इसमें नहीं होता। ये देखें अब ऑन हो चुका है। अब हम स्विच ऑन करते हैं। ये स्विच हमने ऑन किया, गाड़ी का लाइटें वगैरह आ गई, आप देख सकते हैं, चेक इंजन ये वो सब मसला आ गया। ठीक है जी, अब हमारे पास स्कैनर मौजूद है, हम इसको स्कैन करते हैं ओबीडी के ऊपर। ये देखें इसने फ़ौरन कम्युनिकेट किया है, फ़ौरन से पहले कम्युनिकेशन हो गया है। और ये देखें सब कुछ सही हो चुका है। अब हमारी ये गाड़ी भी ऑन हो स्टार्ट हो जाएगी, सब मसला हो जाएगा। मैं आपको स्टार्ट करके दिखाता हूँ आपके सामने। इसको हमने रिपेयर किया है, ये देखें गाड़ी स्टार्ट हो गई, गाड़ी स्टार्ट है। इंजन आपको दिखा देता हूँ मैं, ताकि आपको पता लग जाए। आवाज़ तो वैसे भी आपने सुन लिया है, इंजन भी आपको दिखा देता हूँ। ये देखें इंजन इसका चल रहा है, गाड़ी आपके सामने स्टार्ट है। प्रॉब्लम वो एक फ्यूज़। अच्छा अब हम ये करते हैं कि मैं आपको वजह बताता हूँ किस वजह से फ्यूज़ ब्लोन हुआ है। बहुत सारे दोस्त कहते हैं कि फ्यूज़ ब्लोन होने की कोई वजह होती है, शॉर्ट सर्किट होता है तो तब फ्यूज़ ब्लोन होता है। बिल्कुल सही कहते हैं। कभी कभी बिला वजह भी फ्यूज़ ब्लोन हो जाते हैं, और कभी कभी वजह के साथ ब्लोन होते हैं। तो जो वजह है वो ये है कि यहाँ देखें, जब ये गाड़ी पहले थी तो इसमें स्कैन जब करते थे तो इसका एयर फ्लो का ये कोड देती थी, एयर फ्लो का कोड देती थी, यानी मैफ सेंसर का कोड देती थी। अच्छा मैफ सेंसर को जब हमने देखा तो उसमें से ये तार डिटैच्ड है। ये तार डिटैच हुई है, क्यों हुई है? ये जो गंदे किस्म के इलेक्ट्रिशियन होते हैं वो अक्सर इस तरह के हालात करते हैं। आपको पता है कि वो इस तरह के हालात करते हैं कि वो गाड़ियों में अक्सर ये डैमेज कर देते हैं। तो इसमें वायर को डैमेज किया गया था, जिसकी वजह से डैमेज हो गया था। फिर और इलेक्ट्रिशियन ने यहाँ इधर उधर मिलाने की कोशिश की, तो ये मिलाने के दौरान में वो कहीं ग्राउंड के ऊपर इसको टच कर गया। यहाँ पे 12 वोल्ट की लाइन थी, और वो जब टच कर गया तो उससे ये हुआ कि वो फिर शॉर्ट सर्किट हुआ, और शॉर्ट सर्किट की वजह से ये फ्यूज़ उड़ गया। तो ये हमने डायग्नोस किया, वही हमने डायग्नोस किया, और डायग्नोस के बाद हमने ये पता लगाया। और फिर अभी ये करेंगे कि इसको हम वायर को सही से रिपेयर करेंगे, इस कनेक्टर को खोलेंगे यहाँ से, और फिर इसको यहाँ पे हम रिपेयर करेंगे। ये देखें इसके पीछे से इस वायर को हम रिपेयर करेंगे, या इस कनेक्टर को चेंज कर देंगे, और जो भी तरीकाकार करेंगे हम इसको रिपेयर कर देंगे, और तब ये सही हो जाएगा। और इस गाड़ी में एक और मैं आपको मसला दिखा देता हूँ। ये देखें ये वाला कनेक्टर देखें, इसमें ये वायर देखें, ये भी गंदे इलेक्ट्रिशियन ही इस तरह के काम करते हैं कि जब ये
चेक करते हैं तो यहाँ पे थोड़ी सी इंसुलेशन हटाते हैं तो इसमें वायरिंग को ये लोग गड़बड़ कर देते हैं। ये वायर को भी इन्होंने गड़बड़ किया है, इसको भी रिपेयर करेंगे। यहाँ पे देखें इन वायर्स को भी इन्होंने खोलने की कोशिश की है, टेस्ट वेस्ट करने की कोशिश की है, इधर भी इन्होंने करने की कोशिश की है। बहरहाल ये हर जगह आपके पाकिस्तानी गाड़ी में इस तरह के मसले मसाइल मिलते हैं। इलेक्ट्रिशियन से दरख्वास्त है, ये सारे जितने भी गंदे इलेक्ट्रिशियन हैं, आई एम सॉरी टू से, अपना नॉलेज बढ़ाएं, अपना इल्म हासिल करें, अच्छे उस्तादों के पास जाएं, उनसे थोड़ा सा काम सीखें, फिर जाएं और लोगों की गाड़ियों में काम करें। अगर इस तरह के हाथ पैर आप मारते हैं, जिस तरह के हाथ पैर ये आप लोग चलाते हैं, तो ये लोग फिर OBD से भी डरेंगे और ये फ्यूल इंजेक्शन से भी डरेंगे। आजकल तो ज़माना बहुत आगे चला गया है और हमारे पाकिस्तानी मैकेनिक अभी तक कार्बोरेटर में फंसे हुए हैं। वो कहते हैं कार्बोरेटर गाड़ी सबसे अच्छी है। और एक यूट्यूबर को तो मैंने ये तक कहते हुए सुना था, तो वो कहता था कि EFI गाड़ी जहर है, पाकिस्तान के लिए जहर आया हुआ है, ये जहर दिया है कंपनियों ने और लोगों को जहर दे रहे हैं। पता नहीं क्या क्या उसने कहा। उस हरामी इस कमीने को ये पता नहीं था कि दुनिया कहाँ चली गई है। दुनिया इलेक्ट्रिक व्हीकल पे चली गई है, हाइब्रिड्स पे चली गई है और हम लोग अभी तक इस EFI में फंसे हुए हैं और EFI तक को अभी यहाँ तक हम नहीं समझे। इस तरह के ये लोग हैं यहाँ पे। जब इंसान को पास इल्म नहीं होगा, उसके हाथ पाँव जानवरों के होंगे, जिस तरह के इसके अंदर जानवरों ने हाथ पाँव चलाए हैं, ये देख लीजिए, यहाँ देख लीजिए। जब जानवरों के हाथ पाँव होंगे तो फिर इस तरह की बातें भी होंगी। बातें मैं सख्त कर लेता हूँ, जिन दोस्तों ने यहाँ तक वीडियो देखी है तो उनको शायद मेरी बातें सख्त लगी होंगी। बहरहाल जो सच है वो थोड़ा कड़वाहट ज़रूर होता है और ये कड़वाहट आपको यहाँ नज़र आ रही है। मेरे मुंह में कड़वाहट इन्हीं लोगों की वजह से आई है जो इन्होंने काम किए हैं इसके अंदर। ठीक है दोस्तों देखते रहिए। फॉल्ट मैंने आपके सामने क्लियर कर दिया। बहुत आपके नॉलेज में इजाफा हुआ होगा। नॉलेज में इजाफा हुआ है, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकॉन घंटी का निशान लाजमी देखते रहिए। शुक्रिया।